જય માતાજી બધાને આજે મમરા પફ્ડ રાઇસ વઘારવાના છે તો એની માટે હિંગ હિમાલય સોલ્ટ હળદર તેલ મોટું તબાકડું ચાર ચમચી તેલ નાખવાનું છે મમરાને ચાળી ને એમાં નાખવાના છે અવનમાં પણ કરી શકાય પણ મને આવા વઘારેલા જ ભાવે છે તો સાફ જ હોય આમ તો એટલે થોડાક ચાળી અને હલાવતા રહેવાનું છે

तो थोड़ू तीखू मजा आए बुरु तबरूखाण खाता हो तो खा नाखी सको जीरु अजमा जेपन ममरा में नाखव नाखी सक मकाशूज भावत नहीं आज मैं ममरा को थोड़ा सोल्टी बना रही हूँ तो इसके लिए मैंने ममरा लिया है हिमालय सोल्ट हिंग और हल्दी पाउडर और फिर तेल में चार चम्मच तेल के अंदर सोल्ट हल्दी हिंग और फिर बाद में ममरा को डालकर इसे कॉन्स्टेंट हिलाना है वो जल जल्दी जाता है तो बंद न हो जाए ऐसा ध्यान रखना और फिर बीच बीच में आप थोड़ा तेज धीमा स्टोव कर सकते हो बंद कर देना है बाद में छः मिनट छः सात मिनट में तो हो जाता है तो ये मुझे आप इसमें आपके हिसाब से बुरू चीनी डाल सकते हो मुझे नहीं अच्छी लगती कुछ तो ये हमारा ममरा रेडी